नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अंजू गुप्ता, सिटी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल भोपाल मध्य प्रदेश से। हम लोग कुछ दिनों से सुन रहे हैं बर्ड फ्लू के बारे में। आज ही नया जो फिगर आया है, 1700 बर्ड्स कल मरे मिले हैं इस फ्लू के कारण। बर्ड फ्लू अक्सर तो चिड़ियाओं में ही होता है, हर किस्म की चिड़िया में होता है, मुर्गियों में हो जाता है, अभी कौवे भी मरे हुए पाए गए हैं, हर तरह की चिड़ियों में हो सकता है। परंतु ये चिड़ियों के पक्षियों के द्वारा मनुष्यों में भी जा सकता है। चिकन अगर इन्फेक्टेड है और हमने वो चिकन खा लिया तो हमें भी हो सकता है। इसमें हमें इंक्यूबेशन पीरियड यानी एक्सपोजर होने के बाद लक्षण कब आते हैं उसे कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। 2 से 8 दिन तक हमारा हो सकता है और शुरू में इसमें हमें इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षण ही मिलेंगे, यानी सर्दी, खांसी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ। परंतु इन्फ्लुएंजा दिमाग पर भी असर कर सकता है, मेनिंजाइटिस कर सकता है, ख़ास तौर पे छोटे बच्चे और बुज़ुर्गों में तो ये जानलेवा भी हो सकता है। इसीलिए इन चिड़ियाओं को जहाँ पे भी जिस भी जगह में चिड़िया या पक्षी में ये संक्रमण पाया जाता है वहाँ यही किया जाता है कि इन पक्षियों को मार दिया जाता है, क्योंकि इसके अलावा उनका ट्रीटमेंट तो और किसी तरह से हम नहीं कर सकते। सुनने में ये बहुत ही हृदय विदारक लगता है, परंतु सभी की सुरक्षा के लिए ये ज़रूरी हो जाता है। अगर इंसानों में ये हो जाए तो क्या करना है? हमें एंटीवायरल ड्रग्स लेने हैं, अपने आप से नहीं, डॉक्टर द्वारा। यानी हमें इस समय सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, सांस लेने में तकलीफ़ हो तो कोरोना वायरस के बारे में तो हम सोचते ही हैं, परंतु हमें डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। डॉक्टर खुद समझ लेंगे कि हमें कौन सी बीमारी हुई है। यदि हमें बर्ड फ्लू के कारण इन्फ्लुएंजा हुआ है तो वे एंटीवायरल दवाइयों से हमें ठीक कर सकते हैं। यदि हम ध्यान देंगे, समय पर डॉक्टरों के पास जाएंगे तो हम जल्दी से ठीक भी हो जाएंगे। धन्यवाद। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें, और हमारे चैनल एशियानेट न्यूज़ हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इसके नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।